आपको पता होगा ये बोट है, ये जो है इसमें हवा भर जाती है और साथ हम इसको इलेक्ट्रिक पावर बनाने वाले हैं, क्योंकि भाई देखो ऐसे ऐसे चप्पू से चलाते चलाते बहुत ज्यादा थकान हो जाती है और हम लोग आज बिजली का यूज करके, बैटरीज का यूज करके इन बोट्स को इलेक्ट्रिक पावर बनाने वाले, मतलब ये पूरा तो नहीं है लेकिन ये जरूरी सिस्टम है। इसके नीचे एक ये आप देख सकते हो प्रोपेलर है, ऊपर जो है कंट्रोलर है और गाइस ये